फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी जो 9 अगस्त से लेकर 15 अगस्त 2018 तक जितने भी एएलपी रेलवे टेक्नीशियन के एग्ज़ाम हुए हैं उनमें जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सभी मैंने शामिल किए हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। और फ्रेंड्स, और भी मेरे वीडियोज़ हैं जो रिसेंटली एग्ज़ाम हुए हैं, जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उनके करंट अफेयर्स की एक अलग प्लेलिस्ट बना रखी है, हाल ही के एग्ज़ाम से करंट अफेयर्स। तो फ्रेंड्स, उस पूरी प्लेलिस्ट को आप देखें जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं। अभी केवीएस की नई वैकेंसियाँ आई हैं तो केवीएस में 40 नंबर का करंट अफेयर्स आता है जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है इस एग्ज़ाम का। और फ्रेंड्स, आपसे लास्ट में 3 क्वेश्चन साइंस के पूछे जाएंगे और 1 क्वेश्चन शुरुआत में पूछा जाएगा। तो फ्रेंड्स, उन क्वेश्चन का सही जवाब देकर अगले वीडियो में आप अपने नाम शामिल करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ कि ऑस्कर अवार्ड्स यानी एकेडमी अवार्ड्स पहली बार किस साल दिए गए, इनकी शुरुआत किस साल हुई। पहली बार ऑस्कर अवार्ड, इनको एकेडमी अवार्ड्स भी बोल देते हैं, तो ये पहली बार किस साल दिए गए थे, ये आपको कमेंट्स में लिख के बताना है। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये 14 अगस्त 2018 के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं करंट अफेयर्स के रेलवे एलपी टेक्नीशियन के एग्ज़ाम्स में, वो सभी मैंने शामिल किए हैं। और फ्रेंड्स, ये आप अपने दोस्तों से जिन्होंने भी ये एग्ज़ाम दिया है उनसे आप पूछ सकते हैं। ये 100% एग्ज़ाम में पूछे हुए क्वेश्चन हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड्स 2018 में बेस्ट एक्टर का पुरस्कार किसे मिला। बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला है फ्रेंड्स गैरी ओल्डमैन को, डार्केस्ट हाउस इस फिल्म के लिए। गैरी ओल्डमैन इस बार 90वें ऑस्कर अवार्ड दिए गए थे, तो इनका ट्रिक मैंने बताया था कि 90 यानी ओल्ड हो चुके हैं ऑस्कर अवार्ड्स, तो ओल्ड मैन को इस बार का बेस्ट एक्टर चुना गया। ऑस्कर अवार्ड्स ओल्ड हो चुके हैं, ओल्ड मैन को ऑस्कर अवार्ड दिया गया। और बेस्ट फिल्म जो कि बेस्ट अवार्ड सबसे ज़रूरी, द शेप ऑफ वाटर, सबसे इम्पोर्टेंट द शेप ऑफ वाटर का नाम आपको याद रखना है। इसको बेस्ट पिक्चर यानी बेस्ट पिक्चर का अवार्ड मिला है, बेस्ट फिल्म भी बोल देते हैं इस अवार्ड को। और अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में 108वां स्थान है। और इसका मैंने ट्रिक भी बताया था कि जेंडर गैप यानी महिलाओं एवं पुरुषों के बीच में 8 का आंकड़ा है, ये इसका ट्रिक था। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का स्थान है 108वां, यानी महिला पुरुष के बीच में 8 का आंकड़ा रहता है, इस कारण से इतना नीचे का स्थान मिला 108वां, ये इसका ट्रिक रहेगा। और फ्रेंड्स, अगला प्रश्न, प्रथम हेली टैक्सी सेवा कहाँ शुरू हुई। ये शुरू हुई बेंगलुरु कर्नाटक में, प्रथम हेली टैक्सी सेवा। और प्रथम से रिलेटेड मैं हर क्वेश्चन पर फोकस करता हूँ और मेरे वीडियोज़, पिछले वीडियोज़ में आप देख सकते हैं। इस साल के इस क्वेश्चन को मैंने स्पेशल हाईलाइट किया है। ये बेंगलुरु कर्नाटक में शुरू हुई है। और फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है। ये है इंदु मल्होत्रा। और फ्रेंड्स, ये जो मेरा सबसे ज़्यादा बार देखा गया 12 लाख व्यूवर्स, 12 लाख 1 मिलियन से ज़्यादा उस वीडियो में ये क्वेश्चन शामिल है। और फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन, सीता वॉरियर पुस्तक किसने लिखी है। ये है अमीश त्रिपाठी। और अमीश त्रिपाठी ज़्यादातर इसी तरह के पुस्तकें लिखते हैं। द्रौपदी वॉरियर्स जैसे माइथोलॉजी की पुस्तकें, माइथोलॉजी पे, रावण पे, राम पे, और जो करैक्टर्स हैं रामायण महाभारत के उन पे ये पुस्तकें लिखते हैं। अश्वत्थामा पे भी पुस्तक लिखी है। तो फ्रेंड्स, अमीश त्रिपाठी, जो भी माइथोलॉजी की आपसे क्वेश्चन पूछा जाए माइथोलॉजी की पुस्तक से, और आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रही हैं इनकी पुस्तकें, तो उसका आंसर आप बिना देखें अमीश त्रिपाठी कर देना। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नियंत्रक एवं आलेखा परीक्षक यानी CAG कैग फिलहाल कौन है। कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, कैग की ये फुल फॉर्म रहती है। तो फिलहाल हैं राजीव महर्षि। तो फ्रेंड्स, इन अपॉइंटमेंट, टॉप की अपॉइंटमेंट से रिलेटेड मैंने अभी 100% पूछे जाने वाले पर्सनों में वीडियो उनके नाम से वीडियो अपलोड किया है। और फ्रेंड्स, माइक्रोसॉफ्ट के CEO फिलहाल कौन है। सत्या नडेला। ये तो एग्ज़ाम में पूछा गया है रेलवे के अभी। और गूगल वाला भी पूछा गया है इसी 14 अगस्त के ही एग्ज़ाम में, 14 अगस्त 2018 के रेलवे ALP के एग्ज़ाम में। सुंदर पिचाई हैं गूगल के CEO, ये दोनों भारतीय मूल के हैं। और अमेजन के CEO, ये भी आपसे आगे पूछा जा सकता है, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इसका नाम आपको कमेंट्स में लिख कर बताना है अमेजन के CEO कौन है। और ये इसके नाम का हिंट दे देता हूँ कि ये बिना जोश के हैं, जोश नहीं है, बिना जोश के हैं। तो इससे इसका ट्रिक
बन रहा है। अगला प्रश्न, हॉकी एशिया कप किसने जीता? भारत ने जीता है, इसी कारण इसको एग्जाम में पूछा गया। भारत जो भी टूर्नामेंट जीतता है, मैं आपको फ्रेंड्स बताता रहता हूँ, वो एग्जाम में पूछे जाने के 100% चांसेस रहते हैं। और केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? मुख्यमंत्रियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा पूरी लिस्ट का। पिनाराई विजयन फिलहाल केरल के मुख्यमंत्री हैं, और केरल के राज्यपाल का नाम आपको कमेंट्स में लिख के बताना है। उसके बारे में हिंट दे देता हूँ, वो पहले मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के। और फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, कैलाश सत्यार्थी जिन्हें मलाला यूसुफजई के साथ नोबेल पुरस्कार मिला था, किस जिले के हैं? कैलाश सत्यार्थी नोबेल अवार्डी हैं, विदिशा जिले के हैं, बचपन बचाओ आंदोलन से जुड़े हुए हैं। कैलाश सत्यार्थी विदिशा मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। अगला प्रश्न, जड़त्व का नियम। जड़त्व का नियम ये न्यूटन का कौन सा नियम है? ये इसी एग्जाम में पूछा हुआ है। प्रथम नियम, प्रथम नियम कहलाता है जड़त्व का नियम, न्यूटन का प्रथम नियम। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू हैं। और फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश पर काफ़ी समय से खांडू, पेमा खांडू, दोरजी खांडू, इस तरह इनका राज रहा है। और फ्रेंड्स मेघालय पर संगमा, मुकुल संगमा, कोनराड संगमा, इनका राज काफ़ी समय से चल रहा है। तो फ्रेंड्स ये दोनों हिंट दे। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, रेलवे एलपी टेक्नीशियन के 14 अगस्त के एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ शुरुआत में मैं, फिर 13 अगस्त के, फिर 11 अगस्त के, फिर 10 अगस्त के, इसी क्रम में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। और फ्रेंड्स पहला ये क्वेश्चन है, यूजीसी के चेयरमैन फिलहाल कौन है? यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के चेयरमैन कौन है? ये हैं डिप्पी सिंह। डिप्पी सिंह वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न 14 का, फिल्म फेयर अवार्ड्स में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला? बप्पी लहरी को ये पुरस्कार मिला है। और फ्रेंड्स ये पूरे इंपॉर्टेंट 100% पूछे जाने वाले प्रश्नों की लिस्ट में आप पूरी याद करके जा सकते हैं एग्जाम में, उसमें शामिल हैं। पूर्णा फिल्म के डायरेक्टर कौन है? पूर्णा फिल्म के हैं राहुल बोस। और पूर्णा फिल्म के बारे में बता देता हूँ, ये एक माउंटेनियर हैं, मालावत पूर्णा, जो कि सबसे कम एज में इसने रिकॉर्ड बनाया था। ये संयुक्त आंध्र प्रदेश राज्य से बिलोंग करती हैं। मालावत पूर्णा सबसे कम उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ाई करके विश्व रिकॉर्ड बनाया था। इन पर यह फिल्म बनाई गई है पूर्णा, और इसके डायरेक्टर हैं राहुल बोस। अगला प्रश्न, साइंस से संबंधित थायराइड ग्रंथि कहाँ पर होती है? गले के पास रहती है थायराइड ग्रंथि। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न, इंद्रप्रस्थ का नाम किसने दिया? इंद्रप्रस्थ का नाम किसने दिया? विश्वकर्मा ने। विश्वकर्मा ने इंद्रदेव के आदेश पर, इस इंजीनियर था विश्वकर्मा एक, उसने इंद्रदेव के आदेश पर इंद्रप्रस्थ शहर की स्थापना की थी, जो कि इंद्रदेव जो कि अर्जुन के पिता थे, अर्जुन के पिता धर्म पिता माने जाते हैं, उनके आशीर्वाद से उनका जन्म हुआ था। और एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन कौन है? रजनीश कुमार। मेरा नाम याद रखिए, मेरे चैनल का नाम याद रखिए, एसबीआई के चेयरमैन का नाम याद हो जाएगा, एग्जाम में 1 नंबर मिल जाएगा। अगला प्रश्न, कोलकाता से दिल्ली भारत की राजधानी कब स्थानांतरित हुई? कब स्थानांतरित हुई थी? ये 12 दिसंबर 1911 को। इससे पहले कोलकाता भारत की राजधानी रही है। और अगला प्रश्न, भारत के अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी फिलहाल कौन है? ये हैं के वेणुगोपाल। तो फ्रेंड्स इनकी पूरी लिस्ट का वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, जो भी इम्पोर्टेंट पोस्ट हैं टॉप की इंडिया की। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स 20 का, चौथा बिम्स्टेक सम्मेलन कहाँ पर हुआ? बिम्स्टेक सम्मेलन हाल ही में हुआ है काठमांडू, नेपाल। नेपाल की राजधानी काठमांडू में बिम्स्टेक, जिसका इस संगठन का भारत प्रमुख सदस्य है। और ए सूटेबल बॉय पुस्तक किसने लिखी है? ये लिखी है विक्रम सेठ ने। तो फ्रेंड्स एग्जाम में कई डाउटफुल थे, कई दोस्त कई ए स्टेबल बॉय बता रहे थे, कई अनस्टेबल बॉय। तो अनस्टेबल बॉय पुस्तक लिखी है करण जौहर ने। मैंने दोनों के आंसर दे दिए हैं आपको। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न, 2018 में G20 देशों का सम्मेलन कहाँ पर होगा? इस साल आगे होगा ये सम्मेलन ब्यूनस आयर्स में, जो कि अर्जेंटीना में है। और फ्रेंड्स ये होगा 30 नवंबर और 30 नवंबर से 1 दिसंबर, 2 दिन तक चलेगा, 30 नवंबर और 1 दिसंबर को। और पिछला जो सम्मेलन हुआ था 2017 में, वो हुआ था हैम्बर्ग जर्मनी में, G20 का पिछला सम्मेलन। और अगला प्रश्न देख लेते हैं फ्रेंड्स, DRDO के महानिदेशक कौन है? ये हैं अविनाश चंद्र। अविनाश चंद्र DRDO
के महानिदेशक हैं। DRDO की फुल फॉर्म होती है डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये जो रक्षा से संबंधित जो मिसाइलें वगैरह हैं उनको बनाता है, छोटी मोटी मिसाइलें और भी रक्षा से संबंधित सामान है वो DRDO बनाता है। इसके महानिदेशक अविनाश चंद्र हैं। और राष्ट्रमंडल खेल 2018 का मोटो क्या था? राष्ट्रमंडल खेलों से रिलेटेड 2 वीडियो स्पेशल मैंने अपलोड कर रखे हैं। तो इस बार का मोटो था शेयर द ड्रीम, कॉमनवेल्थ गेम्स का। उन वीडियोज़ को आप डिटेल से देख लें पूरी जानकारी के लिए। 2018 के एशियन गेम्स कहाँ होंगे? फ्रेंड्स ये होंगे इंडोनेशिया में। और इस बार इंडोनेशिया के 2 शहरों में होंगे, एक तो राजधानी जकार्ता और एक पालेम गांव, ऐसा कुछ नाम है एक शहर का, वहाँ पर होंगे। और अगले 2022 के एशियन गेम्स, एशियाई खेल कहाँ पर होंगे? ये होंगे हांगझाओ, चाइना में होंगे। हांगझाओ शहर का नाम है और चीन का शहर। और फ्रेंड्स ये अगले पर्सन 13 अगस्त 2018 को जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं तीनों शिफ्ट में, रेलवे, ALP और टेक्नीशियन के तीनों शिफ्ट के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन कवर कर रहा हूँ अगले 2 पेजों पर। तो फ्रेंड्स इनमें से पहला क्वेश्चन है, मेघालय के नए मुख्यमंत्री कौन चुने गए हैं? ये हैं कोनराड संगमा मेघालय के नए मुख्यमंत्री चुने गए हैं। इससे पहले मुकुल संगमा CM रहे हैं। तो फ्रेंड्स संगमा और खांडू का ट्रिक बताया था मैंने। खांडू अरुणाचल प्रदेश में, पेमा खांडू फिलहाल अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। अगला प्रश्न, बीमा योजना के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी बीमा योजना के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, पहली महिला नेवी पायलट कौन है? ये हैं शुभांगी स्वरूप। पिछले साल ये बनी थी, पहली महिला नेवी पायलट बनी थी। अगला प्रश्न, अरुण जेटली किस राज्य के राज्यसभा सांसद चुने गए हैं? उत्तर प्रदेश से हैं फिलहाल ये राज्यसभा सांसद अरुण जेटली। इससे पहले ये गुजरात से थे, लेकिन अभी इसी साल मार्च 2018 में UP से चुन लिए गए। तो इस कारण से एक करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। फ्रेंड्स आगे जो भी आपका रेलवे ग्रुप 2 या जो भी करंट अफेयर्स जिसमें मेन हो एग्जाम है उसकी तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अगला प्रश्न 30 का, असम के राज्यपाल कौन है? ये हैं जगदीश मुखी, BJP पार्टी के, जिन्होंने जगदीश मुखी के बारे में जानते होंगे आप। इन्होंने चुनाव लड़ा था दिल्ली में चुनाव लड़ा था अरविंद केजरीवाल के खिलाफ BJP की ओर से, और ये हार गए थे। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न, असम के मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, ये असम के मुख्यमंत्री हैं। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री बिजली बिल माफ़ी योजना किस राज्य ने शुरू की है? मध्य प्रदेश राज्य ने मुख्यमंत्री बिजली बिल माफ़ी योजना शुरू की है। शिवराज सिंह चौहान ने 1 जुलाई 2018 को हाल फिलहाल में शुरू की हुई योजना है ये। और फ्रेंड्स अगला प्रश्न, पुलित्जर पुरस्कार 2018 का अलग अलग कैटेगरीज में काफ़ी लोगों को दिया जाता है। ये एंड्रू मार्शल को भी एक कैटेगरी में दिया गया है पुलित्जर प्राइज़ 2018। अगला फ्रेंड, ये भी 13 अगस्त 2018 को जो रेलवे, ALP और टेक्नीशियन के एग्ज़ाम हुए हैं तीनों शिफ्ट में, उन्हीं से क्वेश्चंस हैं। ये हैं विनबैक्स 1 मिलिट्री एक्सरसाइज किन 2 देशों के बीच हुई? ये भारत और वियतनाम के बीच। तो फ्रेंड्स काफ़ी एक्सरसाइजेज का मैंने ट्रिक बता रखा है। इसका पहले 3 अल्फ़ाबेट ले लीजिए, VIN, इसी में दोनों देशों का नाम छुपा है। VI से वियतनाम बन गया और IN से इंडिया बन गया, तो दोनों देशों के नाम आ रहे हैं इसमें। और ये पहली एक्सरसाइज थी भारत और वियतनाम के बीच में, इससे पहले कभी मिलिट्री एक्सरसाइज नहीं हुई। ये कब हुई? 29 जनवरी 2018 से 3 फरवरी 2018 के बीच जबलपुर मध्य प्रदेश में ये आयोजित हुई है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, GST पंजीकरण में कुल अंक कितने होते हैं? कुल अंक कितने होते हैं? 15 होते हैं GST पंजीकरण में। GST नंबर भी जिसको बोलते हैं, इसमें कुल अंक 15 होते हैं। जिस तरह आधार में 12 होते हैं, लेकिन आधार में सिर्फ न्यूमेरिक ही होते हैं, जैसे 1 2 3 5, लेकिन इसमें अल्फ़ाबेट भी हो जाते हैं कई, ABCD, इनको भी शामिल कर लिया जाता है GST नंबर में। ये 15 होते हैं। आधार नंबर तो आपको पता ही होगा 12 होते हैं, लेकिन GST नंबर ये ट्रिक बना रखा है मैंने, GST, G का 1, S का 2 और T का 3, यानी 3 जोड़ने होंगे आधार में 3, तो 15 आ गए। ये इसका आंसर होगा। और अगला प्रश्न, नासा ने जूनो मिशन किस ग्रह के लिए भेजा है?
ये बृहस्पति ग्रह जुपिटर के लिए भेजा है नासा द्वारा जुनो मिशन। अगला प्रश्न, UIDAI जो आधार जारी की करती है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया के CEO कौन है? ये अजय भूषण पांडे। ये इस एग्ज़ाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, लेकिन ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नीचे दी हुई है। UIDAI के चेयरमैन कौन है? ये हैं J सत्यनारायण, ये इसके चेयरमैन हैं। और RBI के CFO यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर पद पर कौन चुने गए हैं? इसी साल 28 मई 2018 को चुने गए हैं सुधा बालाकृष्णन। इनको RBI रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कि नोट जारी करता है उसका CFO चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर चुना गया है सुधा बालाकृष्णन को। और फ्रेंड्स, अगले जो प्रश्न है करंट अफेयर्स के, ये 10 अगस्त 2018 को जो RRB ALP टेक्नीशियन के एग्ज़ाम हुए हैं जितने भी तीनों शिफ्ट में, उन सभी में पूछे हुए करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं। तो फ्रेंड्स, इनमें पहला क्वेश्चन है, गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? गोवा के मुख्यमंत्री कौन है फिलहाल? मनोहर पर्रिकर। तो फ्रेंड्स, मुख्यमंत्रियों से रिलेटेड लगातार पूछे जा रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश का पूछा पेमा खांडू, मेघालय का पूछा कोनराड संगमा, और इसी वीडियो में शामिल किया केरल का पूछा पिनाराई विजयन। तो मुख्यमंत्री पूछ रहे हैं राज्यों के, और राज्यपाल भी पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न, 29 क्रेडिट कार्ड किस बैंक ने जारी किया है? 29 क्रेडिट कार्ड जारी किया है SBI ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारत का सबसे बड़ा बैंक, सबसे अधिक ब्रांचेज वाला बैंक। 29 क्रेडिट कार्ड जारी किया है। आपका भी शायद खाता होगा इसमें, मेरा भी है। अगला प्रश्न, एस अगेंस्ट ऑड्स ये पुस्तक किसकी आत्मकथा है? किसने लिखी है? सानिया मिर्ज़ा की आत्मकथा है, सानिया मिर्ज़ा ने लिखी है एस अगेंस्ट ऑड्स ये पुस्तक। अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स, झारखंड के राज्यपाल कौन है फिलहाल? ये हैं द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू झारखंड की पहली महिला राज्यपाल हैं, चुनी गई हैं। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है फ्रेंड्स इसी एग्जाम में। 10 अगस्त के रेलवे के जिम्नास्ट दीपा कर्माकर किस राज्य से बिलोंग करती हैं? त्रिपुरा राज्य की हैं जिम्नास्ट दीपा कर्माकर, जो ओलंपिक 2016 में चौथे पोजीशन पर रही थी जिम्नास्टिक के इवेंट में। अगला प्रश्न, बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है? उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी हैं, और बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार हैं। सुशील कुमार मोदी वहाँ के उप मुख्यमंत्री हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं करंट अफेयर्स के जो रेलवे के अभी एग्ज़ाम हुए हैं 14 अगस्त और 13 अगस्त में पूछे गए करंट अफेयर्स के सभी क्वेश्चंस मैं कवर कर चुका हूँ। और इस पेज पर मैं अब 10 अगस्त 2018 में जो एग्ज़ाम हुए हैं रेलवे LP के, उनके करंट अफेयर्स में आपसे शेयर कर रहा हूँ। इसमें 7वां प्रश्न है, इसरो की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय है बेंगलुरु में। का मुख्यालय कहाँ पर है? मुख्यालय पूछ रखा है इसमें, बेंगलुरु में इसका मुख्यालय है। और इसके अध्यक्ष चीफ कौन है? इसी साल जनवरी में बने थे के सिवान इसके अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न, रघुराम राजन किस विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं? यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं, जो कि पहले RBI के गवर्नर थे रघुराम राजन। फिलहाल RBI के गवर्नर कौन है? उर्जित R पटेल हैं, जिनके नोटों पर हस्ताक्षर रहते हैं। उर्जित R पटेल के वर्तमान में RBI गवर्नर हैं। दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव कौन है? अंशु प्रकाश दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा स्टॉक एक्सचेंज खुद का IPO लेके आने वाला है? तो फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट तो ये सारे क्वेश्चन हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो स्टॉक एक्सचेंज खुद का IPO लेके आने वाला है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी NSE बॉम्बे में है। ये अपना खुद का IPO लेके आने वाला है। और नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? भाला फेंक जेवलिन थ्रोवर हैं नीरज चोपड़ा। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही इनकी कॉमनवेल्थ गेम्स में। और भी अभी भी एक इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है इसने। और पेटा जो कि जानवरों के लिए कार्य करता है, ये संस्था ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पर्सन ऑफ द ईयर अवार्ड 2017 किसे दिया? अनुष्का शर्मा को। पिछले साल लास्ट में दिया था 27 दिसंबर के आसपास, 27 दिसंबर 2017 के आसपास अनुष्का शर्मा को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पर्सन ऑफ द ईयर अवार्ड इसने दिया था, पेटा ने। अगला प्रश्न, भारत और मलेशिया के बीच युद्ध अभ्यास होता है, उसका क्या नाम है? इसका नाम है हरि मोऊ इसका नाम है। हरि से भगवान हरि, विष्णु
नारायण इनका नाम आ जाता है, मऊ से मलेशिया बन जाता है हरी मऊ। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट है, हालांकि आपको स्पष्ट नहीं दिखाई दे रहा होगा, हरी मऊ लिख देता हूँ आपके लिए। भारत और मलेशिया के बीच युद्धाभ्यास है। और ईईजी का संबंध है ब्रेन से, मस्तिष्क से। इसी तरह ईसीजी का संबंध किससे है, ये आज का साइंस का पहला क्वेश्चन रहेगा। ईसीजी का इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इसका संबंध किससे है, इसका कमेंट्स में आपको जवाब देना है। जिस तरह ईईजी ब्रेन से संबंधित है, रीजनिंग में भी इस तरह क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और अर्थ डे यानी विश्व पृथ्वी दिवस, ये होता है 22 अप्रैल को मनाया जाता है हर साल। और जैव विविधता दिवस 22 मई को, विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई को। तो आपको ये बताना है पर्यावरण से जुड़ा दिवस है 22 मार्च को। 22 मार्च को पर्यावरण से जुड़ा कौन सा दिवस होता है। 2 दिवस आपको बता दिए हैं। और एक और क्वेश्चन है आपके लिए, सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने कितने तापमान पर बराबर हो जाते हैं, कितने डिग्री पर। तो इसके ऑप्शंस भी मैंने दे रखे हैं, -40 डिग्री या +40 डिग्री, दोनों में से आपको सेलेक्ट करके बताने हैं। और फ्रेंड्स साइंस से संबंधित आपसे और भी क्वेश्चन पूछ लिए जा रहे हैं। ऑक्सीजन की खोज की थी जे प्रिस्टले ने, ये मैं खुद ही आपको बता रहा हूँ, ऑक्सीजन के खोज करता है जे प्रिस्टले। इसी तरह आपको बताना है हाइड्रोजन के खोजकर्ता कौन है, हाइड्रोजन की खोज किसने की थी। और फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन है, पीएच मान के बारे में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं अभी जो एग्ज़ाम हुए हैं। पीएच मान होता है कम से कम होता है 0 और ज़्यादा से ज़्यादा 14, जिसमें 7 से 14 के बीच में होती है क्षार यानी बेस। 7 से 14 के बीच जिनका पीएच मान होता है उनको बेस बोलते हैं। और 0 से 7 के बीच जिनका पीएच मान उनको अम्ल यानी एसिड बोलते हैं। तो फ्रेंड्स ये भी पूछा जा चुका क्वेश्चन कि कितने से कितने के बीच में रहता है 0 से 14, और ज़्यादा से ज़्यादा कितना होता है, पीएच मान 14 होता है। तो ये एग्जाम्स में अभी पूछा जा चुका। और मेरा आपसे क्वेश्चन है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, प्योर वाटर का पीएच मान कितना होता है। अब फ्रेंड्स मैं पिछले वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछे थे उनके आंसर आपको दे देता हूँ। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि 20 अगस्त को सद्भावना दिवस किस भारत के किस प्रधानमंत्री की याद में बनाया जाता है। तो ये हैं राजीव गांधी, जो कि सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले शख्स हैं। राजीव गांधी की स्मृति में 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन पूछा था, हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं। 4 चैम्बर्स होते हैं, मानव हृदय में 4 चैम्बर्स होते हैं। और समुद्र की गहराई मापने के लिए किसी यंत्र का प्रयोग किया जाता है, फेदोमीटर, ये भी पूछा जा चुका है रेलवे एग्जाम्स में। और फ्रेंड्स और भी क्वेश्चन किए थे आपसे, कौन सी विटामिन मानव शरीर में अपने आप उत्पन्न हो जाती है। इसके लिए सूर्य की रोशनी से ही, जैसे सूर्य की रोशनी से कौन सी विटामिन मिलती है, विटामिन डी होती है। तो फ्रेंड्स अगला कैल्सीफेरोलिस को बोलते हैं विटामिन डी को। सबसे पहले जवाब आया है पिछले वीडियो में रश्मि का, उसके बाद अनिरुद्धा मौर्य, इनका सही जवाब आया है। उसके बाद संदीप गेहूँ हैं, सही जवाब के साथ अंकुल ठाकुर हैं, फिर हैं सुमन भगत हैं, निधि सिंह हैं, सुमन भगत और गजेंद्र कुमार हैं, फिर हैं संदीप गेहूँ। और उसके बाद देखते हैं दोस्तों आपके नाम। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिए, और मेरे चैनल के बेल आइकन को दबा दीजिए यदि आप इनकी तरह नाम शामिल करवाना चाहते हैं। रिजवान अली हैं, फिर हैं संदीप गेहूँ हैं, संदीप गेहूँ हिसार से हैं, फिर हैं जयप्रकाश हैं, अमित कुमार बैल हैं, पीसी संजीवनी हैं, फिर हैं जयप्रकाश, फिर हैं पवन मंडल। पवन मंडल का मैसेज है अगला भी। और अब देखते हैं कौन है, पूजा दुल हैं, इन्होंने सही जवाब दिया है। फिर हैं त्रिभुवन कुमार, त्रिभुवन कुमार के मैसेज हैं अगले सभी। और भी देखते हैं दोस्तों के नाम, फिर हैं गुलशन कुमार, फिर हैं शाहनवाज अंसारी, फिर गुलशन कुमार ही हैं, फिर हैं बबीता रानी हैं, फिर हैं शाहनवाज अंसारी। उसके बाद देखते हैं, ये हैं शाहनवाज अंसारी हैं, शीतल त्रिपाठी हैं, फिर हैं सोम गुज्जर हैं, फिर हैं दीक्षा विश्वकर्मा। और उसके बाद और फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, पीडीएफ पाना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में विजिट करें, आपको सब कुछ मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप के लिए भी हर वीडियो के अब आगे से और पिछले 1-2 वीडियो से मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, एक वीडियो के माध्यम से, उस वीडियो में लिंक दिए हुए हैं मैंने। और फ्रेंड्स यदि आप पीडीएफ पाना चाहते हैं तो मेरे दूसरे चैनल पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस चैनल पर विजिट करें। उस चैनल पर मैं लगातार इस चैनल के पीडीएफ प्रोवाइड करता रहता हूं। और पीडीएफ की फुल फॉर्म बता देता हूं आपको, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, ये इसकी फुल फॉर्म रहती है।
और फ्रेंड्स और भी प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं मंथ वाइज, जनवरी से लेकर अब तक के मंथ वाइज टॉप 20, अब टॉप 25 अपलोड करता हूँ हर महीने के करंट अफेयर्स वन लाइनर, और टॉप 20 मैंने हर महीने के और टॉपिक वाइज अपलोड कर रखे हैं, अलग अलग प्लेलिस्ट बना रखी है। और फ्रेंड्स मैं डेली करंट अफेयर्स भी अब आपके लिए अपलोड करता हूँ 2-3 दिन के। जैसे मैंने 11-12 अगस्त 2018 के करंट अफेयर्स अपलोड किए, उसके बाद 13-14 के, अब अगला वीडियो भी कल आपको मिल जाएगा डेली करंट अफेयर्स का। और फ्रेंड्स लगातार आप ऐसे ही सही जवाब दीजिए मेरे क्वेश्चंस का, और हर अगले वीडियो में नाम शामिल करवा लीजिए।